अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सब दोस्त खैरियत से होंगे। आज हम एक नए व्लॉग के साथ हाजिर हुए हैं अपने। आज का जो व्लॉग है वो ये है कि जो मेरी मोटरसाइकिल है उसका इंजन जो है वो ख़राब हो गया। उसका इंजन आज बनवाने जा रहा हूँ मैं मकैनिक के पास। आज किस मकैनिक के पास जाएंगे और इंजन खुलवाते हैं, उसको देखते हैं कि उसमें क्या कुछ खराबी है और क्या कुछ उसमें नया डलेगा और कितना खर्चा आएगा उस पर। वो सब आज चीज़ें आपको दिखाएंगे, तो चलें चलते हैं। ये अभी हम जो है तहसीलदार मोड़ क्रॉस कर रहे हैं। थोड़ा सा आगे जाकर जो है थोड़ा ही आगे जाकर करेंगे। उसके बाद फिर हम जो है अपने दूसरे घर जाएंगे, वहाँ से मोटरसाइकिल लेनी है ताकि हम इसका सामान जब मार्केट लेने जाएँ तो हमें कोई मुश्किल पेश ना आए और हम अपना सामान इजीली जो है मोटरसाइकिल पर लेकर आ सकें। ये है जनाब कच्चा फाटक में। ये हमने भाई के हवाले कर दी है मोटरसाइकिल। इंजन खोलना भी शुरू कर रहे हैं ये इसका, ठीक है। तो ये खोल कर अभी हमें बताएंगे क्या पार्ट्स इसमें चाहिए, तो वो पार्ट्स हम ला कर देंगे। नाम क्या है? वालिद तो आपका तारिक नाम है। तो वो नहीं अभी शॉप पर बैठे, मैंने बड़ा कम देखा है उन्हें बैठे हुए। की क्या कंडीशन है वैसे? पिस्टन है काबिल इस्तेमाल है? पता मैं ये भी डलेगा। कनेक्टिंग रॉड यही है जिसके ऊपर लगा है। इनका जो शॉप का नाम है वो है तारिक ऑटोज़। आप इनका व्यूज़ ये देख सकते हैं, व्यू ये है इनका शॉप। और ये होंडा कंपनी के जो है ऑथेंटिक मकैनिक है, उनके अप्रोच के साथ। और आप यहाँ पर आकर अपना जो है काम करवा सकते हैं और बहुत तसल्ली बख्श और बेहतरीन काम करके देते हैं ये। जनाब मुकम्मल तौर पर इंजन खुल चुका है। अभी इसको बिल्कुल जो चेसी बॉडी है उसके से अलग करने जा रहे हैं इसको। ये जनाब खुल के अलग हो चुका है इंजन उससे मोटरसाइकिल से।
बनेगा आएगा और जितना भी खर्चा होगा आज टोटल एस्टिमेट लगाएंगे और आपको इंशाल्लाह बताएंगे सब कुछ। तो ये ऐसा है कि अभी हम जो है सामान लेकर निकल चुके हैं। एक ऑटोज़ अच्छा सामान देते हैं। सामान लेकर जो है मैंने अभी दिया है शादिये को सर्टिफिकेट करने के लिए। वहाँ से मैं अभी जो है इंजन ऑयल लेने के लिए निकल पड़ा हूँ। मेरा चौक है, नवाशहर चौक जाएंगे। नवाशहर चौक से जो है हमने वहाँ से इंजन ऑयल लेना है। इंजन ऑयल लेकर फिर वापस शादिये के पास आएंगे और शादिये से जो है हम अपना सामान लेकर वापस आएंगे, चले जाएंगे। चलें देखते हैं। डेराडा चौक हम क्रॉस कर रहे हैं और ये हमारे लेफ्ट साइड पर जो है ऑटो प्लाजा आ गया। आगे जो है नवाशहर चौक आ रहा है। नवाशहर चौक के थोड़ा सा ही आगे प्लाजा, वो भी ऑटो प्लाजा ही कहलाता है। वहाँ से हमने जो है इंजन ऑयल लेना है और इंजन ऑयल पता करेंगे, हम देखेंगे कि कौन सा बेहतर है, क्योंकि पहले हेवोलिन ऑयल यूज़ कर रहे थे, अभी इरादा बन रहा है और सुना है कि ज़िक के जो ऑयल है वो काफ़ी बेहतर है और अच्छी क्वालिटी का आ रहा है। ये हम नवाशहर चौक पहुँच चुके हैं। तो हम ये नवाशहर चौक जो है जनरल ऑटोज़ पर पहुँच चुके हैं और यहाँ से जो है हम अभी ज़िक ऑयल का पता करते हैं। ये आप देख सकते हैं। अच्छा, ये हम जो है ज़िक के 2 डब्बे ले चुके हैं, जिसमें एक जो है हमारी सिटी 70 के लिए है और दूसरा जो हमारे दोस्त हैं नुमान हनीफ ट्रगर साहब, उनके जो है 1 to 5 के लिए भी ले लिए है। वो भी वहाँ आ रहे हैं तारिक ऑटोज़ पर और वहाँ जो है उन्होंने अपनी 1 to 5 की जो है ट्यूनिंग भी करवानी है और इंजन ऑयल भी चेंज करवाना है। ये हम जो है करवा कर अभी यहाँ से जर्नल ऑटोज़ नवाशहर से वापस खरादिये की तरफ जो है निकल रहे हैं। अभी जो है हम वापस इंजन ऑयल लेकर मिर्ज़ा खरादिया जो है ऑटो इंजीनियरिंग वर्क्स वहाँ पहुँच चुके हैं और वहाँ पहुँचकर हमने जो है इंजन ऑयल वगैरह तो ले लिया है। अभी वेट कर रहे हैं कि थोड़ा सा हमारा जो है पिस्टन वगैरह की सेटिंग उसमें जो है ना बोर कर दिया जाए। और आपको थोड़ा सा व्यू दिखा देता हूँ कि ये जो मिर्ज़ा इंजीनियरिंग वर्क्स वाला है वो किस तरह का है। वो ये आप देख सकते हैं, ये है उसकी शॉप। इसकी लोकेशन जो है ये बिल्कुल अजीज़ होटल चौक के बिल्कुल साथ है और ये गुज्जर के नाम से यहाँ पर मशहूर है। काफ़ी अच्छा काम करता है। आपको अगर मोटरसाइकिल के इंजन की ओवर हॉलिंग करवानी हो तो यहाँ से बोरिंग वगैरह सिस्टम की करवा सकते हैं। ये हमने सामान बाकी इंजन का हमारे पास है, ये देख सकते हैं। ये हमारा इंजन ऑयल है। तो यहाँ से जैसे ही अभी ये जो है खरादिया अपना काम गुजर का मुकम्मल करते हैं तो हम इंशाल्लाह फिर यहाँ से निकलते हैं आगे ऑटो तारिक ऑटोज़ की तरफ। तारिक ऑटोज़ जो हैं वो इंतज़ार कर रहे हैं, जैसे ही जाएंगे इंशाल्लाह 1 से 2 घंटे में वो इंजन हमारा फिट कर देंगे।
इस दफ़ा इसमें 100 का डल रहा है, यानी कि अगली बार दोबारा होगा तो इससे 100 से भी बढ़ जाएगा नंबर फिर। अब 0 ही आएगा, अगली दफ़ा आप सलीम लेंगे। जानते ही हैं आप, नामी ग्रामी हस्ती है हमारी ये, तो पहुँच चुके हैं और इन्होंने अपने 125 का ऑयल चेंज करवाना है। ट्यूनिंग भी करवानी है जी इन्होंने, और यहीं से करवाते हैं ये भी। और हमारा जो है माशाल्लाह मोटरसाइकिल फिट हो चुका है, तैयार है, अभी आपको उसका भी रिव्यू बताते हैं। तो ये देखें जी, हमारी मोटरसाइकिल पर इंजन फिट हो चुका है, अभी बस फाइनल जो है टचअप चल रहे हैं। इसके साइड कवर्स वगैरह जो है इसके बंद करने, बाकी काम तकरीबन हो चुका है इसका। पहला इंजन ऑयल डल चुका है इसमें अभी, इसको भी स्टार्ट करके चेक करेंगे। तो ये दोनों मोटरसाइकिलों की जो है सर्विस भी हो चुकी है और सर्विस करवा कर अभी हम वापस तारिक ऑटोज़ की तरफ जा रहे हैं। वहाँ जाकर जो है फाइनल टचअप CD70 को भी करेंगे, और दूसरा जो ये नुमान साहब का मोटरसाइकिल होंडा CG125 है, इसकी ट्यूनिंग करवानी है और इसमें जो है इंजन ऑयल चेंज करवाना है। चलते हैं वापस तारिक ऑटोज़। अच्छा ऐसा है कि अभी हम सर्विस करवा कर मोटरसाइकिल निकले हैं, लेकिन इरादा थोड़ा सा चेंज हुआ है। ये कुरेश में है एक सरदाई वाला, सरदाई बहुत ही अच्छी है और अक्सर हम वहाँ जाकर जो है ना उसकी सरदाई पीते हैं। तो नुमान साहब का इरादा बना है कि जी पहले से सरदाई पिएंगे, उसके बाद तारिक ऑटोज़ पर चलेंगे। तो अभी हम सरदाई पीने के लिए जो है उस सरदाई वाले की तरफ निकल पड़े जी। तो सरदाई के लिए जो है हम जाकर, ये हैं जनाब छोटे वाले मनपसंद होता जी। तो हम वापस तारिक ऑटोज़ पर आ चुके हैं और नुमान साहब की मोटरसाइकिल भी जो है उस पर खड़ चुकी है। इसको लिफ्टर कहेंगे, लिफ्टर कहेंगे इसको, इस पर खड़ी, लिफ्टर पर खड़ी हुई है जी। तो जो उसामा है यहाँ पे टेक्नीशियन, वो कह रहे हैं कि जी मोटरसाइकिल की हालत बहुत ख़राब है और इसको जो है अभी सेट करने में थोड़ा सा टाइम भी लगेगा, और सेट करने की तैयारी कर चुके हैं और शुरू कर चुके हैं। अब ऑयल क्या 2000 से ऊपर हो गई, मट्टी बना हुआ है ये तो ऐसे वो पड़ा जैसे अंदर से मट्टी निकल रही है। नहीं तो क्या ये और उसके बाद मैंने इसकी जो है ना रीडिंग नोट नहीं की, आज मैंने रीडिंग नोट। दोनों मोटरसाइकिल तैयार हो चुकी हैं माशाल्लाह से, बहुत ज़बरदस्त जो है काम किया है। ये हैं हमारे जो है ना टेक्नीशियन उसामा भाई, ठीक है, और हमारे हैं एक और, इनके वालिद साहब का नाम है तारिक, और उन्हीं के नाम से जो है ये शॉप है तारिक ऑटोज़ के नाम से ये। तो माशाल्लाह से अभी इन्होंने संभाला हुआ है शॉप को और बड़ा बेहतरीन काम कर रहे हैं। पूरा इंजन आज जो है इन्होंने खोल कर तैयार किया है। तो ठीक है, अभी आज यहाँ तक चले हैं, बाकी नुमान साहब ठीक है, इन्होंने भी जो है करवा दिया है काम। ट्यूनिंग से अलावा इनकी तो मोटरसाइकिल का बड़ा